Today we start the last topic of first chapter, nature and significance of management, and the topic last is coordination. So what is coordination? Coordination is the force that binds all the other functions of management. कोऑर्डिनेशन फोर्स है और जो मैनेजमेंट के अदर फंक्शंस हैं उनको बाइंड करता है एंड इट इज एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। ये क्या है? एसेंस ऑफ मैनेजमेंट है फॉर अचीविंग हार्मोनी अमॉन्ग इंडिविजुअल एफर्ट्स टुवर्ड्स द अकम्प्लिशमेंट ऑफ ग्रुप गोल्स। कहने का मतलब ये है कि ग्रुप गोल्स को अचीव करने के लिए जो डिफरेंट टाइप के पीपल्स हैं उनके बीच में एक रूपता लाना, हार्मोनी अमॉन्ग इंडिविजुअल्स बाय विच कोऑर्डिनेशन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं? इंडिविजुअल एफर्ट्स हैं उनको हार्मोनाइज करते हैं। ओके, किस लिए हार्मोनाइज करते हैं? ताकि ग्रुप गोल्स को अकम्प्लिश किया जा सके, अचीव किया जा सके। तो व्हाट इज कोऑर्डिनेशन? कोऑर्डिनेशन इज द फोर्स दैट ऑल द अदर functions of management. It is essence of management for achieving harmony among the individual efforts towards the accomplishment of group goals, by which a manager synchronize the activities of different department. Different department की जो activities हैं उनको synchronize करने का काम भी coordination का होता है। coordination क्या करता है? जितने भी departments हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट डिपार्टमेंट है, उनकी एक्टिविटीज को सिंक्रोनाइज करना, उनको ऐड कर देना, उनको हार्मोनाइज कर देना, ये काम कोऑर्डिनेशन का होता है। नाउ वी लर्न व्हाई कोऑर्डिनेशन इज एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। ये एसेंस ऑफ मैनेजमेंट क्यों है? देन दीज टू पॉइंट्स। फर्स्ट पॉइंट इज इट इज नीडेड इन ऑल मैनेजमेंट फंक्शन। मैनेजमेंट फंक्शन में इसकी स्टार्टिंग होती है कहाँ से? इट स्टार्ट फ्रॉम प्लानिंग स्टेज। ये प्लानिंग स्टेज से स्टार्ट होता है एंड स्टेज कंट्रोलिंग एंड एंड्स विद द फंक्शन ऑफ कंट्रोलिंग। तो coordination is needed in all management function. It starts from planning, then organizing and staffing, directing and controlling. At all levels needed this coordination. So it is the essence of management. Now it is needed at all levels. There are 3 levels in management: top level, middle level and lower level. Top level management ensures that with coordination that achieving group goals as per plan, and middle level ensure that with coordination that all section and subsection coordinates and integrates all the activities. And lower level क्या चाहता है? Lower level ensure that with coordination that all workers are work as per plan. So coordination needs at all levels: top level, middle level and lower level. Proceeds further. Characteristics of coordination. First characteristics is responsibility of all managers. There are 3 levels: top level, middle level and lower level. Top level manager ensures that achieving group goals, coordinates all efforts. Now let us discuss about characteristics of coordination. First characteristics: responsibility of manager. Now coordination is the essence of management. We know that. So it is necessary for all levels: top levels manager, middle level managers and lower level managers. Top level managers needs to coordinate with its subordinates that all policies to
all organization for achieving goals. And middle level management coordinates that with the both top level and lower level. And lower level management requires to coordinate our workers, and that workers work as per policy. So this is the responsibility of all managers. And the second, deliberate function. कोऑर्डिनेशन एक ऐसा वर्क है जिसे डेलिब्रेट किया जाता है और इसे जानबूझकर किया जाता है, अप्लाई किया जाता है फॉर अचीविंग ग्रुप गोल्स. नाउ द इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट. ग्रुप एफर्ट्स का मीन्स है कि डिफरेंट टाइप के इंडिविजुअल्स वर्क करते हैं और उन डिफरेंट टाइप्स के इंडिविजुअल ग्रुप में अपना वर्क करते हैं और ग्रुप एफर्ट्स को इंटीग्रेट करने का काम भी किसका होता है? कोऑर्डिनेशन का. नेक्स्ट, एंश्योर यूनिटी ऑफ एक्शन. एंश्योर यूनिटी ऑफ एक्शन का मीन्स है कि कोऑर्डिनेशन की वजह से, मतलब कोऑर्डिनेशन की वजह से ही सारे के सारे एक्शन एक जैसे होते हैं. अदरवाइज कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो सभी लोग अलग अलग तरीके का वर्क कर रहे होंगे. ओके. नाउ द नेक्स्ट फंक्शन है कंटिन्यूअस प्रोसेस. कोऑर्डिनेशन एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है. ओके. कंटिन्यूअस प्रोसेस इसलिए कि क्योंकि सारे फंक्शन कंटिन्यूअस वे में चलते हैं तो कोऑर्डिनेशन भी कंटिन्यूअस वे में परफॉर्म करना होता है. एंड द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कोऑर्डिनेशन इज ऑल परवेसिव फंक्शन. यानी कि जितने भी मैनेजमेंट के फंक्शन हैं उनमें सब जगह कोऑर्डिनेशन अप्लाई होता है. तो these are the characteristics of coordination. First is responsibility of managers, deliberate function, and integrate group effort, ensure unity of action, continuous process, all pervasive function. Proceeds further. If in an organization, all departments and individuals are interdependent. They depend on each other for information and resources to perform their respective activities. So, coordination is important as it integrates the efforts of individuals, departments and specialists. Okay, तो importance क्यों है? क्योंकि जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं, वो इंटरडिपेंडेंट होते हैं. और किस पर इंटरडिपेंडेंट है? इंफॉर्मेशन के लिए और रिसोर्सेज के लिए, ताकि वो अपनी रेस्पेक्टिव एक्टिविटीज को परफॉर्म कर सकें. इसलिए कोऑर्डिनेशन क्या करता है? कोऑर्डिनेशन इज इम्पोर्टेंट. क्यों इम्पोर्टेंट? एज इट इंटीग्रेट्स द एफर्ट्स ऑफ ऑल डिपार्टमेंट्स, इंडिविजुअल्स, स्पेशलिस्ट. नाउ वी स्टडी द इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन. इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन बाय with 3 activities: growth in size, functional differentiation or specialization. First we read importance of coordination by growth in size. And जब कोई ऑर्गेनाइजेशन अपने साइज को ग्रो कर रही होती है, मींस जब वो डेवलप हो रही होती है, तो डेवलपिंग में उसे डिफरेंट टाइप्स के इंडिविजुअल की नीड होती है और डिफरेंट टाइप के इंडिविजुअल्स के जो पर्पस होते हैं डिफरेंट होते हैं. तो कोऑर्डिनेशन क्या वर्क करता है? कोऑर्डिनेशन उन डिफरेंट टाइप के इंडिविजुअल के डिफरेंट एफर्ट्स को सिंक्रोनाइज कर देता है और ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल्स होता है, उसकी जो ग्रोथ होती है, उसको ग्रो करने में हेल्प करता है. सो इम्पोर्टेंस ग्रो इन साइज में हेल्प करती है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है. एंड सेकंड, फंक्शनल डिफरेंशिएशन. फंक्शनल डिफरेंशिएशन में क्या होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट के डिपार्टमेंट्स एंड डिवीजन, सब डिवीजन होती हैं और इनके काम करने की स्टाइल्स एंड पॉलिसीज डिफरेंट होती हैं. कोऑर्डिनेशन क्या वर्क करता है? सारे डिपार्टमेंट, ऑल डिपार्टमेंट्स, ऑल सब सेक्शन एंड सेक्शंस, डिवीजन, इन सबके वर्क को कोऑर्डिनेट करता है, इंटीग्रेट्स करता है. नेक्स्ट है स्पेशलाइजेशन. स्पेशलाइजेशन के अंडर में कोऑर्डिनेशन क्या वर्क करता है? एक ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट टाइप के स्पेशलिस्ट की नीड होती है. क्यों? बिकॉज ड्यू टू
टेक्नोलॉजी चेंजेस, क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंजेस हो रही है, तो इस वजह से डिफरेंट टाइप्स के स्पेशलिस्ट की नीड होती है और इन डिफरेंट टाइप के स्पेशलिस्ट के जो डिसीजन होते हैं डिफरेंट होते हैं। और कोऑर्डिनेशन क्या वर्क करेगा, इन सभी स्पेशलिस्ट के जितने भी डिसीजंस हैं उनको कोऑर्डिनेट करेगा और कोऑर्डिनेट इस हिसाब से करेगा कि जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल्स है उसको एफिशिएंटली और इफेक्टिवली अचीव किया जा सके। इसलिए ये कोऑर्डिनेशन के ये 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। फर्स्ट पॉइंट इज ग्रोथ इनसाइड, सेकंड पॉइंट फंक्शनल डिफरेंशिएशन एंड थर्ड इज स्पेशलाइजेशन। ओके, एंड केस स्टडी रिलेटिंग टू इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। द केस स्टडी इज in an organization the objective of marketing department is to increase sale by 10% by offering discount. However, finance department is reluctant to offer discount as it means loss. One of the importance of coordination have to resolve this conflict. केस स्टडी है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो आपका मार्केटिंग डिपार्टमेंट है वो अपनी सेल को इंक्रीज करने के लिए 10% की डिस्काउंट को ऑफर कर रहा है। इसमें दूसरा डिपार्टमेंट है जो कि फाइनेंस डिपार्टमेंट है, वो मना करता है कि नहीं डिस्काउंट नहीं देनी है। क्यों? अगर डिस्काउंट देंगी तो लॉस हो जाएगा। क्वेश्चन ये है, वन ऑफ द इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन की एक इंपॉर्टेंस है जो इस केस को सॉल्व कर सकती है, वो कौन सी है? यानी कि तुम देख रहे हो कि यहाँ पे 2 डिपार्टमेंट, देयर आर 2 डिपार्टमेंट्स। फर्स्ट इज मार्केटिंग डिपार्टमेंट एंड सेकंड इज फाइनेंस डिपार्टमेंट। इनमें कन्फ्लिक्शन चल रहा है, ये इसकी बात से एग्री नहीं है और ये इसकी बात से एग्री नहीं है। इसको कौन सॉल्व करेगा? एक इंपॉर्टेंस का फंक्शन है, उस फंक्शन को बोलते हैं फंक्शनल डिफरेंशिएशन। यहां पर जो फंक्शनल डिफरेंशिएशन है वो इसका आंसर है। तो आंसर हमारा क्या होगा? फंक्शनल डिफरेंशिएशन इंपॉर्टेंस इस डिपार्टमेंट के कन्फ्लिक्शन को दूर कर सकता है। इसमें क्या होगा कि जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है और फाइनेंस डिपार्टमेंट है इनमें कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो यहाँ पर कोऑर्डिनेशन की कौन सी इंपॉर्टेंस वर्क करेगी? फंक्शनल डिफरेंशिएशन। तो हमारा आंसर क्या होगा? फंक्शनल डिफरेंशिएशन। ये वाला इंपॉर्टेंस, ये वाली इंपॉर्टेंस यहाँ पे वर्क करेगी जो इन डिपार्टमेंट्स की कन्फ्लिक्शन को खत्म करेगी। तो कोऑर्डिनेशन यही वर्क करती है, जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं उनको कोऑर्डिनेट करती है, उनके एफर्ट्स को इंटीग्रेट करती है। ओके।